हेलो गाइस, देखिए मेरे बच्चे को कितनी खांसी आ रही है। इसके लिए मैं कुछ घरेलू नुस्खा अपनाने जा रही हूँ। आप लोग देखिएगा एक बार। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, ये है तुलसी की पत्ती। इसका रस निकालेंगे, ठीक है। और उसके बाद में लेंगे अदरक, छोटा सा टुकड़ा। इसका रस निकाल के घिस देंगे कद्दूकस से। फिर इसका रस निकालेंगे। उसके बाद में हम लेंगे शहद और इन तीनों का रस निकाल के इसका मिक्सचर करेंगे। उसके बाद हल्का गुनगुना करके बच्चे को पिलाएंगे। इससे काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। अगर किसी के बच्चे को भी ऐसा हो तो एक बार घरेलू नुस्खा ज़रूर अपनाएं। अभी दिखाते हैं कि कैसे करना है। जैसे कि देखिए, इस तरह से इसका कुछ बूंद रस निकाल रहे हैं। ये देखिए आप लोग, ये है तुलसी का रस और इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा शहद। फिर एक पिंच करेंगे अदरक का कद्दूकस। इसको करने के बाद में इसको मुझे छानना है एक छन्नी की मदद से, जो इसका निकालेंगे ऐसे करके रस। बन के ये जल्दी से देखो, पीने में कितना नाटक कर रहा है मेरा बच्चा। जल्दी से गट कर जाओ। ये बात